दोस्तों, एक बार एक नन्ही सी चिड़िया अपनी धुन में नदी के ऊपर से उड़ती हुई जा रही होती है। उड़ते उड़ते उसे प्यास लगने लगती है और वह पानी पीने के लिए नदी के बीच एक पत्थर पर जाकर बैठ जाती है। वह पानी पीने के लिए झुकती है और अचानक नदी में गिर जाती है। बचाओ बचाओ, कोई तो मुझे बचाओ, मैं डूब रही हूँ, बचाओ बचाओ, कोई तो मेरी मदद करो। और वह इस तरह अपनी मदद के लिए चिल्लाती रहती है। उसी समय एक बिल्ली नदी के किनारे से गुजर रही होती है। तभी उसे चिड़िया की आवाज सुनाई देती है और वह चिड़िया के पास आ जाती है और चिड़िया बिल्ली को देखकर कहती है, बिल्ली रानी मेरी मदद करो, मुझे पानी से बाहर निकाल लो, नहीं तो मैं डूब जाऊंगी। बिल्ली चिड़िया की यह बात सुनकर कुछ देर सोचती है और कहती है, मैं तुम्हें निकाल तो लूंगी, पर निकालने के बाद खा जाऊंगी। चिड़िया बिल्ली की यह बात मान जाती है। तभी बिल्ली चिड़िया को अपनी पीठ पर बैठाकर पानी से बाहर निकाल लाती है। बिल्ली चिड़िया से कहती है, क्या अब मैं तुम्हें खा लूं? चिड़िया सोचकर कहती है, इतनी जल्दी भी क्या है, पहले मुझे सूख तो जाने दो, फिर खा लेना। बिल्ली चिड़िया की यह बात सुनकर उसके सूखने का इंतजार करने लगती है और इंतजार करते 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 उसे नींद आ जाती है और बिल्ली सो जाती है। बिल्ली को सोता देख चिड़िया मौके का फायदा उठाती है और वहां से दूर उड़ती हुई चली जाती है। थोड़ी देर बाद जब बिल्ली की आंख खुलती है, वह जमाई लेती है, अपने हाथ पैर चाटती है और जब चिड़िया को वहां देखती है तो चिड़िया वहां पर मौजूद नहीं होती है और चिड़िया को वहां ना पाकर वह गुस्से से बौखलाती है और खाली हाथ वापस लौट जाती है। इस तरह चिड़िया अपनी बुद्धिमानी से अपनी जान बचा लेती है।